हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन रोहट्टा जौनपुर। आज हम लोग इपिकाक 30 या 200 के होम्योपैथिक सिम्टम, डॉक्टर ईबी नैस के गाइडिंग सिम्टम, रीडर्स नैस बुक के आधार पे डिस्कस कर रहे हैं। अगर बार बार इरेगुलर डेवलप्ड पैराक्सिस, thirst intense during heat for small quantities, अगर बार बार प्यास थोड़े थोड़े पानी पीने की लगती हो, आर्सेनिक अल्वा 200 देने से बहुत लाभ होता है। बोन पेन, उल्टी, पित्त की हो और जाड़ा लगे 7 बजे से 9 बजे तक, तो यूक्टोरियम पर 30 या 200 देने से बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। अगर जाड़ा लग रहा है, चेहरा लाल है, एक्सटर्नल हीट से अगर तकलीफ बढ़ रही है, बाहरी गर्मी से फ्रीक्वेंट साइन, तो इग्निसिया 200 देने से लाभ होता है। कास्टिकम 200, कैप्सिकम 200, जाड़ा begins between shoulder blades and spreads, बार बार ठंड लगती है कंधे में, स्कैपुला में, पंखे में, और जाड़ा लगता है, तो उसके लिए कैप्सिकम इनम 30 या 200 देने से लाभ होता है। नक्स वोंका ड्यूरिंग हीट कैन नॉट अनकवर इन लीस्ट विदाउट चिल, गर्मी लगने पे चद्दर बार बार बिना ठंड लगे नहीं उतार पाता है, तो उसमें नक्स वोंका 200 देने से लाभ होता है। नेट्राम्योर 200 में जाड़ा ठंडक 10 बजे से 11 बजे तक, सुबह बहुत ज़्यादा ठंड लगती है मियादी बुखार में या मलेरिया बुखार में। हेडेक ड्यूरिंग हीट, स्वेट, पसीना आने से बुखार बढ़ने लगता है, गर्मी बढ़ने लगती है, और क्विनीन देने से भी रोग बढ़ जाता है। प्रस्टॉक्स 200, कफ इन चिल, खांसी ठंडक लगने से आती है बार बार, रेस्टलेस, उलझन, बेचैनी एंड ड्राई टंग, जीभ सूखी रहती है। गर्मी लगने पे जीभ सूखती है, टॉसिंग अबाउट, बार बार उलझन बेचैनी होती रहती है। ओडोफाइलम